Hello friends, I hope you all are doing well. So, are you struggling for your CAIIB exams 2023? If yes, then stay tuned to the end of this video. Here we have brought a new revision series for CAIIB exams 2023 aspirants. So, I welcome you all to the My Online Prep platform where we will discuss the important MCQs focusing on each chapter. We will first start with the bank financial management subject as it is the toughest subject in your curriculum which has various numerical calculations. But don't worry, we will try to make it easy together. If you are new to this channel, then please subscribe to this channel and don't forget to press the bell icon. So let's start with the MCQs of the chapter exchange rates and forex business. Now let's start with our MCQs on chapter exchange rates and forex business. So the first question is, on average, how often does the exchange rate of major currencies such as Great Britain pound or US dollar fluctuate? What does this question says? Ki kitna oftenly koi bhi currency ki exchange rate fluctuate hoti hai. Fluctuate hona matlab change hona. So there are four options given to you and any one from them is the correct answer. So let's see which are these options. Number one, every 3 to 4 seconds. Number two, every minute. Number three, every hour. And number four, every day. So the correct answer is every 3 to 4 seconds. And do you know that as these currencies fluctuate and it takes changes in a day, per day it changes for 21,600 times. Koi bhi ek currency ek din ke andar 21,600 bar apne aap ko badalti hai, fluctuate hoti hai. Okay, and what is the main reason of these fluctuation? Do you know that? It is that it is the simple concept of the economics, that is demand and supply. This is the main reason due to which these foreign currencies fluctuate. Now, before going further with this MCQ, I need to clear some concepts. Number one, dealing in forex. What does it mean? It means to buy or to sell foreign currency. Number two, settlement date. This is the date on which the actual delivery will take place. So, for an example, Mr. A wants $1. So he approaches bank B on 1st November 2022. Then normally and in normal circumstances, koi bhi dealing in forex will be on spot basis. And spot basis matlab kya? Spot basis mein jo settlement date hogi, second working day. तो यहाँ पे डील किस दिन हो रही है? 1st November 2022. तो 1st November 2022, then second, third. Second working day would be 3rd November. तो यहाँ पे settlement date रहेगी 3rd November. अब 3rd November को क्या होगा? 3rd November को actual delivery होगी उस dollar की जो मिस्टर ए को चाहिए था. और इस दिन जो रेट रहेगा ऑन 3rd नवंबर, मतलब सेटलमेंट डेट को जो रेट प्रिवेल करेगा उस डॉलर का ऑन द बेसिस ऑफ रुपीस, तो उस रेट के ऊपर ही वो डील फाइनलाइज होगी. एंड दैट रेट इज नथिंग बट स्पॉट रेट. आई होप यू अंडरस्टूड दिस कॉन्सेप्ट. ठीक है, नाउ लेट्स गो विद द क्वेश्चन.
Just give me one second. Okay, now. Now, how does the occurrence of intervening Saturdays and Sundays affect the settlement date of a spot deal? Select the most appropriate answer from among the options. यहाँ बोला गया है कि say, for an example, 1st November को आप उस डील में एंटर किए और 2nd November को समझो Saturday या Sunday आ गया. तो अब क्या होगा? इसका क्या इफेक्ट होगा किस पे? सेटलमेंट डेट पे. मतलब क्या सेटलमेंट डेट हमारी 3rd November ही रहेगी या वो चेंज हो जाएगी? तो इन दैट केस यहाँ बोला हुआ है कि जो सैटरडेज और संडेज है उनको हम कंसिडर नहीं करेंगे. मतलब हम इस 2nd नवंबर को कंसिडर नहीं करेंगे और हम जो दो वर्किंग डेज कंसिडर करना है हमें वो इन्हें छोड़ के इसके आगे के वर्किंग डेज को पकड़ेंगे. इतना इसका मतलब 1st नवंबर को हमने डील में एंटर किया, 2nd नवंबर को हमें कुछ नहीं करना है. क्यों? क्योंकि समझो ये सैटरडे है, 3rd को समझो ये संडे है. ओके, देन मंडे आएगा 4th को और 5th को ट्यूसडे आएगा और ये दो हमारे वर्किंग डेज है. इन दैट केस सेटलमेंट डेट रहेगी 5th नवंबर. आई होप यू अंडरस्टूड. तो इसका मतलब ये है कि जो सैटरडेज और संडेज होते हैं ये क्या करते हैं, इस सेटलमेंट डेट को आगे की ओर बढ़ा देते हैं. इस वजह से नाउ अब इस क्वेश्चन का आपको जवाब अच्छे से आएगा. दैट इज, How does the occurrence of intervening Saturdays and Sundays affect the settlement date? किस तरह से वो settlement date को affect करेगा of a spot deal? Spot deal है मतलब two working days के अंदर आपका settlement date रहेगा. अब वो settlement date two working days का कैसे पकड़ोगे आप? वो हम Saturdays और Sundays को छोड़ के उसके आगे के दिन को पकड़ेंगे. ठीक है, तो यहाँ पे number one option is it advances the settlement date. It postpones the settlement date, it cancels the settlement date, or it has no impact on the settlement date. पहले ऑप्शन में उन्होंने बोला कि वो सेटलमेंट डेट को पहले कर देंगे, ऐसा हो रहा है? नहीं. दूसरे ऑप्शन में उन्होंने बोला कि वो सेटलमेंट डेट को पोस्टपोन कर रहे हैं, आगे की ओर बढ़ा रहे हैं. ये हमें सही लग रहा है और अपन और हम आगे के ऑप्शन देखते हैं. इट कैंसल्स द सेटलमेंट, वो सेटलमेंट डेट को ही कैंसिल कर देगा और इट हैज नो इंपैक्ट, वो सेटलमेंट डेट पे कोई इंपैक्ट ही नहीं करेगा. तो इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी, दैट इज इट पोस्टपोन्स द सेटलमेंट डेट. क्यों? क्योंकि उसने उस सेटलमेंट डेट को 5th नवंबर के पास शिफ्ट कर दिया. इसका मतलब उसने उस डेट को आगे बढ़ा दिया. तो स्पॉट डील में नॉर्मली सेटलमेंट डेट कौन सी होगी? 2nd वर्किंग डे. ओके, फ्रॉम द डेट ऑफ डील. डेट ऑफ डील कौन सी थी हमारी? 1st नवंबर. इट मींस जिस दिन हमने डील की वो हमारा डेट ऑफ डील. उस डील के बाद 2nd वर्किंग डे वुड बी आर सेटलमेंट डेट, जिस दिन हमारा डिलीवरी एक्चुअली टेक्स प्लेस होगा और उस दिन का रेट हम कंसिडर करेंगे एज एन एक्सचेंज रेट. प्लस अगर कोई भी सैटरडे और संडे बीच में आ जाए तो वो सैटरडे संडे को हम स्किप करके उसके आगे के वर्किंग डेज को कंसिडर करेंगे. I hope you understand. Now, next question. What happens to the settlement date of a term deal if the original settlement date is not a working day? अभी हमने spot deal consider किया. Spot deal समझा क्या होता है? Spot deal में 2nd working date, working day would be considered as the settlement date. Now, term deal. ये था spot deal. अब है टर्म डील. टर्म डील, टर्म इज नथिंग बट दी टुमोरो. टुमोरो का टी ओ एम उन्होंने कंसिडर किया और टर्म डील के हिसाब से जो नेक्स्ट वर्किंग डे होगा उस नेक्स्ट वर्किंग डे को वो कंसिडर करेंगे एज अ सेटलमेंट डेट. ओके, नाउ देर आर फोर ऑप्शंस दे हैव गिवन ओवर हियर एंड व्हाट इज द क्वेश्चन वंस अगेन लेट्स रीड इट. What happens to the settlement date of a term deal if the original settlement date is not a working day? अब इन्होंने बोला कि हमने जैसे कि 1st नवंबर को डील में एंटर किया तो टर्म डील के हिसाब से इसका 2nd वर्किंग डे क्या होना चाहिए था? 2nd नवंबर. ठीक है, बट वॉट इफ अगर ये 2nd नवंबर
नॉन वर्किंग डे निकला, अगर ये नॉन वर्किंग डे निकला देन इसके इमीडिएटली आफ्टर दिस डेट जो डेट रहेगा और जो वर्किंग डे रहेगा इट शुड बी वर्किंग डे. ओके, जैसे कि ये सैटरडे और ये संडे निकला तो और उसके आगे जाना पड़ेगा हमें, ठीक है. और अगर इसके इमीडिएटली आफ्टर जो वर्किंग डे निकलेगा दैट वुड बी आवर सेटलमेंट डेट. ओके, तो उन्होंने बोला कि अगर ये 1 नवंबर डेट ऑफ डील है, इसके बाद वाला जो डेट रहेगा वो सेटलमेंट डेट रहेगा इन टर्म डील, ठीक है. अगर ये 2 नवंबर ओरिजिनल सेटलमेंट डेट इज नॉट अ वर्किंग डे, अगर ये वर्किंग डे नहीं रहा, इन दैट केस व्हाट वुड बी द करेक्ट ऑप्शन, इट रिमेन्स द सेम, इट इज पोस्टपोन टू द नेक्स्ट वर्किंग डे, इट इज पोस्टपोन टू द लास्ट डे ऑफ द मंथ और इट इज कैंसल्ड. तो इसमें करेक्ट ऑप्शन वुड बी बी, दैट इज इट इज पोस्टपोन्ड टू द नेक्स्ट वर्किंग डे. आई होप यू अंडरस्टूड. इट मींस अगर ये नॉन वर्किंग डे रहा 2 नवंबर तो 3 नवंबर हम कंसिडर करेंगे एज अ सेटलमेंट डेट. नाउ प्रोसीड विद द नेक्स्ट क्वेश्चन. व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर कैलकुलेटिंग द फॉरवर्ड रेट. So, first of all, let's understand what is forward rate. As you all know, what is date of deal or contract? That is the day when the deal was executed. So, let's say we will take one example over here, that is 1st November is our date of deal and this deal is on spot basis. अगर ये स्पॉट बेसिस पे है देन व्हाट वुड बी द सेटलमेंट डेट. सेटलमेंट डेट वुड बी 2nd working day फ्रॉम द डेट ऑफ डील. सो हियर व्हाट वुड बी द 2nd working day, इट्स 3rd November. वी विल अज्यूम कि यहां पे बीच में कोई भी सैटरडे या संडे नहीं आ रहा है, ठीक है. तो ये है 3rd November वुड बी आवर सेटलमेंट डेट. नाउ द रेट प्रिवेलिंग ऑन 3rd November वुड बी द स्पॉट रेट. और नॉर्मली कोई भी ट्रांजैक्शन या डीलिंग इन फॉरेक्स ये कंक्लूड होती है ऑन दिस रेट, दैट इज द स्पॉट रेट. बट अगर वो पार्टीज डिसाइड करते हैं कि चलो इसे स्पॉट रेट पे नहीं, हम किसी फ्यूचर डेट में सेटल करेंगे. से फॉर एन एग्जाम्पल उन्होंने डिसाइड किया फ्यूचर डेट 30th November. अगर उन्होंने डिसाइड किया कि चलो हम इसे सेटल करेंगे ऑन 30th November, देन द रेट प्रिवेलिंग ऑन 30th November वुड बी फॉरवर्ड रेट. इसे कहते हैं फॉरवर्ड रेट. Now, if the forward rate increases, then it is said that there is a premium, and if the forward rate decreases, then it is said that there is a discount. अब ये हम किससे compare करें कि वो increase हो रहा है या decrease? Then we are going to compare it with the स्पॉट रेट. अगर ऐसा बोला गया कि स्पॉट रेट जो है 30 दिन के अंदर, स्पॉट रेट जो है ये 30 दिन के अंदर 2 रुपीज से बढ़ेगा, मतलब वहां पे 2 रुपीज का प्रीमियम है. और अगर बोला गया कि ये 3 रुपीज से कम होगा, डाउनफॉल होगी प्राइस में, देन इट इज द डिस्काउंट. तो नॉर्मली अगर हमें फॉरवर्ड रेट को कैलकुलेट करना है तो प्रीमियम को हम ऐड करेंगे स्पॉट रेट से, और डिस्काउंट रहा तो उसे हम डिडक्ट करेंगे. नाउ लेट्स रीड द क्वेश्चन अगेन. व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर कैलकुलेटिंग द फॉरवर्ड रेट. नाउ व्हाट आर द ऑप्शंस. फॉरवर्ड रेट इज इक्वल्स टू स्पॉट रेट प्लस प्रीमियम, और फॉरवर्ड रेट इज इक्वल्स टू स्पॉट रेट माइनस डिस्काउंट. फॉरवर्ड रेट इज इक्वल्स टू स्पॉट रेट प्लस प्रीमियम और माइनस डिस्काउंट.
फॉरवर्ड रेट इज इक्वल्स टू स्पॉट रेट इनटू प्रीमियम. अब यहाँ पे आप कंफ्यूज हो जाओगे कि फर्स्ट कोई ए, अगर आपने ए पढ़ा आपको ऐसे लगेगा कि अरे ये तो करेक्ट है, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं कि हमेशा प्रीमियम रहे. सेकेंड में आप जाओगे तो आपको लगेगा कि अरे हाँ ये भी करेक्ट है, क्यों क्यों, और लेकिन अगेन सेम, हमेशा डिस्काउंट होना भी जरूरी नहीं, कभी प्रीमियम भी हो सकता कभी डिस्काउंट भी, इट इज टोटली डिपेंड अपॉन द मार्केट. सो द ऑप्शन सी दैट इज फॉरवर्ड रेट इज इक्वल्स टू स्पॉट रेट प्लस प्रीमियम और माइनस डिस्काउंट, दिस वुड बी द करेक्ट आंसर. ओके, एंड दिस फॉरवर्ड रेट इज इक्वल्स टू स्पॉट रेट इनटू प्रीमियम, ये तो पूरी तरह से गलत है. तो इस क्वेश्चन का आंसर वुड बी फॉरवर्ड रेट इज इक्वल्स टू स्पॉट रेट प्लस प्रीमियम, अगर प्रीमियम रहा तो, और माइनस डिस्काउंट. सो बिफोर प्रोसीडिंग फर्दर आई वुड लाइक टू शेयर सम इंपॉर्टेंट कंटेंट्स दैट यू कैन ऑल्सो हैव फ्री मॉक टेस्ट एज वेल एज फ्री वीडियोज फॉर योर एग्जाम प्रिपरेशन. आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस माई ऑनलाइन प्रेप ऐप डाउनलोड करना है जो आपको गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाएगा. वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट टू मेक योर प्रिपरेशन इजियर, सो जस्ट डाउनलोड दिस ऐप एंड मेक फुल यूज ऑफ इट, एंड प्लीज डू शेयर इट टू अदर एस्पायरेंट्स ऑल्सो. नाउ लेट्स प्रोसीड टू आवर नेक्स्ट क्वेश्चन. व्हाट इज द बिड रेट इन द स्पॉट रेट, दैट इज USD to INR quote of 74.9500 to 9600. First of all, I'll show you how to consider or read this rate. It is 74.9500 or 74.9600. And do you know that buying and selling rates also known as bid rate and offer rate. So, always keep one thing in your mind, if any bank who is an authorized dealer, that bank will going to buy the foreign currency at smaller rate and sell the foreign currency at higher rate. ये बैंक हमेशा अपने बेनिफिट के हिसाब से ट्रांजेक्शन में डील करेगी. ओके, तो जब भी ऐसा कोई रेट आपको दिया हुआ रहेगा, फॉर ऐसा कोई भी कोट आपको दिया हुआ रहेगा, तो आपको समझ जाना है कि इसमें से जो छोटा वाला वैल्यू है उस पे बैंक बाय करेगी और जो हायर प्राइस है उसमें बैंक सेल करेगी. यहाँ पे 74.9500 ये स्मॉलर प्राइस है और 74.9600 ये हायर प्राइस है. बिडिंग मींस बाइंग रेट और ऑफर रेट मींस सेलिंग रेट. ठीक है, तो यहाँ पे हम उन्होंने हमें पूछा है व्हाट इज द बिड रेट. बिड रेट मींस बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से इट वुड बी द स्मॉलर रेट. तो बैंक ये परचेस करेगी कितने में, फॉर 74.9500. ठीक है, नाउ लेट्स सी द ऑप्शंस गिवन टू अस. डॉलर वन इज इक्वल्स टू रुपीज 94.9500, देन डॉलर वन इज इक्वल्स टू रुपीज 74.9600, बोथ ए एंड बी और नन ऑफ द अबव. सो आवर करेक्ट आंसर इज दिस वन, that is 74.9500 is the bid rate. I hope you understood. Now next question, which is the offer rate in the spot rate, that is USD US dollar to Indian rupee quote of 74.9500 or 9600. So ab ise hame proper way mein pehle likhna hoga, it would become 74.9500 or 74.9600. So this is the perfect way of writing those rates. Now next, first see which is the smallest one. The smallest one is this one. So this is the bid rate
and this is the higher one. So this is the offer rate. Bank will sell the foreign currency on this higher price. So let's see the options. Number one, dollar one is equals to 74.9500, or dollar one is equals to 74.9600. Number three, both A and B, or four, none of the above. So here the correct answer would be dollar one is equals to rupees 74.9600. This would be our offer rate जिस पे बैंक कोई भी फॉरेन करेंसी सेल करेगी. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन. एन एक्सपोर्टर एंटर्स इनटू अ सप्लाई कॉन्ट्रैक्ट डेटेड 1st November ऑन क्रेडिट टर्म्स से 90 डेज फ्रॉम द डेट ऑफ शिपमेंट विद द ओवरसीज बायर फॉर एन एक्सपोर्ट कंसाइनमेंट ऑफ $10 lakhs. प्रिज्यूमिंग द डेट ऑफ शिपमेंट एज 5th November, द एक्सपोर्ट बिल इज ड्यू फॉर पेमेंट बाय द ओवरसीज बायर 90 days after, or hence that is 3rd February. In other words, the exporter is exposed to an exchange fluctuation risk as the value of US dollar vis-a-vis the value of INR is prone to price risk. To mitigate this, the exporter may enter into a contract with the bank through whom the US dollar receivables is intended. State which is this contract. So, yahan pe kya hua? एक एक्सपोर्टर है जिन्होंने गुड्स एक्सपोर्ट किया ओवरसीज बायर को, ठीक है, और इसके बदले में इसे यूएस डॉलर 10 लाख मिलेंगे, बट कब? आफ्टर 90 डेज के बाद. तो 90 डेज के बाद मतलब इन्होंने एक्सपोर्ट कब किया था? इन्होंने एक्सपोर्ट किया था 5th November को, और इन्हें वो डॉलर यूएस डॉलर मिलेंगे कब? 3rd Feb को. अब ये जो मीन वाइल 90 डेज है इसमें फ्लक्चुएशन रिस्क रहेगा, इस वजह से ये एक्सपोर्टर एक कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हो रहे हैं, और वो भी कॉन्ट्रैक्ट में किसके साथ? बैंक के साथ, अ कॉन्ट्रैक्ट विद अ बैंक थ्रू होम द यूएसडी रिसीवेबल इज इंटेंडेड. उनके साथ उन्होंने एक कॉन्ट्रैक्ट में एंटर किया टू मिटिगेट दिस रिस्क. इस रिस्क को मिटिगेट करने के लिए उन्होंने इन एडवांस एक प्राइस डिसाइड कर ली कि हाँ मैं इसी एडवांस एक्सचेंज रेट पे डील करूंगा इस यूएस डॉलर में. तो ये जो कॉन्ट्रैक्ट है जिसमें एक्सपोर्टर एंटर किया है वो कौन सा कॉन्ट्रैक्ट है? सो लेट्स सी विच आर द ऑप्शंस. नंबर वन, फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट. नंबर टू, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट. नंबर थ्री, कॉल ऑप्शन. नंबर फोर, पुट ऑप्शन. अब सबसे पहले ये दोनों चीजों को मैं बताती हूँ. ऑप्शन होते क्या है? ऑप्शन इज नथिंग बट द पर्सन हैविंग एन ऑप्शन टू बाय अ पर्टिकुलर शेयर्स इफ द प्राइस गोज हाई और गोज अप और इफ द प्राइस गोज डाउन. अगर कोई पर्टिकुलर शेयर है, उस शेयर की प्राइस अगर से फॉर एन एग्जाम्पल एक 100 एक्सरसाइज प्राइस है, इससे बढ़ गई तो वो कॉल ऑप्शन रहेगा. अगर वो तब एक्सरसाइज करेगा अगर ये प्राइस से बढ़ जाएगी तो उसे कहते हैं कॉल ऑप्शन, और अगर इस प्राइस से वो प्राइस घट जाएगी तब वो एक्सरसाइज करेगा इस ऑप्शन को तो उसे कहते हैं पुट ऑप्शन. बट यहाँ पे हमने देखा यहाँ पे कोई शेयर तो है नहीं, ठीक है, और यहाँ पे कॉल ऑप्शन जरूरी नहीं शेयर में ही रहे, यहाँ पे फॉरेन एक्सचेंज भी हो सकती है. तो ये कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से अगर कोई फॉरेन करेंसी भी रही और वो इस प्राइस से अगर उसकी फ्यूचर प्राइस बढ़ गई तो वो एक्सरसाइज करेगा उसे परचेस करना है या सेल करना है, परचेस करना है या नहीं करना है. अगर वो उसके ऊपर डिसाइड करेगा उस प्राइस पे कि अगर वो बढ़ेगी तो मैं ये एक्सरसाइज करूंगा तो उसे कहते हैं कॉल ऑप्शन, और अगर वो बोलता है कि प्राइस अगर घटेगी तो मैं एक्सरसाइज करूंगा तो उसे कहते हैं पुट ऑप्शन, ठीक है. तो ये तो दोनों भी कॉन्ट्रैक्ट मेरे इस सिनेरियो से मैच नहीं हो रहे, तो ये दोनों ऑप्शन गलत है. अब है फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट और फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट. अब यहाँ पे फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट और फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में क्या है बोला गया है?
फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट और फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में दोनों में भी फ्यूचर में जो फ्लक्चुएशन रिस्क होगा उस रिस्क से मिटिगेट करने का बताया हुआ है। इस कॉन्ट्रैक्ट से कोई भी इंसान अपनी फ्यूचर रिस्क जो है ड्यू टू फ्लक्चुएशन प्राइस फ्लक्चुएशन उस रिस्क को कम कर सकता है। अब हमारे यहाँ पे हमारे एक्सपोर्टर के पास भी यही रिस्क एक्सपोजर था, इसी एक्सपोजर को वो मिटिगेट करना चाह रहा था। अब इन दोनों में से अब तो ये दोनों करेक्ट ऑप्शन तो नहीं हो सकते, तो देयर इज वन मेजर डिफरेंस बिटवीन द फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट एंड फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। वो क्या? फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट जो होते हैं ये ओपन मार्केट में होता है, ये जो कॉन्ट्रैक्ट एंटर होता है ये इन द ओपन मार्केट ऑन एक्सचेंजेस, ये ओपन मार्केट में एक्सचेंजेस में होता है एंटर। वेयर एज फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट एक स्टैंडर्डाइज्ड कॉन्ट्रैक्ट है और ये प्रॉपर तरीके से कहां पे ओवर द काउंटर किसी बैंक के साथ में हम इस कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करते हैं। तो यहाँ पे हमने ओपन मार्केट में कॉन्ट्रैक्ट एंटर किया या हमने किसी बैंक के साथ कॉन्ट्रैक्ट एंटर किया? तो यहाँ पे बोला गया है कि हाँ उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट एंटर किया है विद द बैंक, तो ये एक स्टैंडर्डाइज्ड कॉन्ट्रैक्ट है, इसका मतलब इसका आंसर होगा फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। आई होप यू अंडरस्टूड। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, द फॉलोइंग इज द इंटर बैंक रेट्स कोटेड इन द फॉरेन एक्सचेंज मार्केट, कैलकुलेट द रेट्स फॉर इनवर्ड रेमिटेंस एंड आउटवर्ड रेमिटेंस, वैल्यू स्पॉट अज्यूमिंग अ मार्जिन ऑफ 10 पैसे ओवर द इंटर बैंक रेट, स्पॉट यूएस डॉलर टू INR इज 75.00502 75.0075। सो फर्स्ट ऑफ ऑल दे आर आस्किंग व्हाट इज द रेट फॉर इनवर्ड रेमिटेंस। सबसे पहले आप ये जानिए कि इनवर्ड रेमिटेंस होता क्या है। इनवर्ड रेमिटेंस मीन्स टू ब्रिंग फॉरेन करेंसी into India. India में अगर आपने foreign currency लाई है तो उसे कहते हैं inward remittance, मतलब India के अंदर लेके आना, it is an inward, और India के बाहर लेके जाना तो वो रहेगा outward remittance। ठीक है, ये चीज क्लियर हुई। अब इन्होंने ये पूछा है कि आप मुझे inward remittance के लिए कौन सा रेट यूज करोगे वो बताओ। So, for inward remittance, say for an example, Mr. A, इन्होंने $100 इंडिया में लेके आए। अब इंडिया में वो डॉलर से कुछ कर पाएंगे क्या? नहीं। अब उन्हें वो डॉलर क्या करना होगा? ऑथराइज्ड डीलर को सेल करना होगा। ऑथराइज्ड डीलर कौन? से बैंक बी, ये ऑथराइज्ड डीलर है जो डील करता है फॉरेन करेंसी में। ओके, अब उसे सेल करना है, मतलब यहां पे हमें ये देखना है कि बैंक क्या कर रहा है, हमें बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से रेट डिसाइड करना होगा। सो जस्ट कीप दिस इन माइंड व्हाट बैंक इज डूइंग। बैंक इज बाइंग फॉरेन करेंसी, बैंक यहां फॉरेन करेंसी बाय कर रहा है। सो इन दिस केस अगर बैंक बाय कर रहा है तो बैंक कौन सा रेट लेगा? बिड रेट। और अगर बैंक बिड रेट लेगा, मतलब जो स्मॉलेस्ट रेट रहेगा दैट रेट वुड बी कंसिडर्ड। अब इन दोनों में से स्मॉलेस्ट रेट है 75.0050। ये है स्मॉलेस्ट रेट, दैट इज दिस वन इज द बिड रेट। अब यहां पे इन्होंने एक और चीज बोली कि अज्यूमिंग अ मार्जिन ऑफ 10 पैसे ओवर द इंटर बैंक रेट। अब उन्होंने बोला कि इस बैंक रेट पे 10 पैसा मार्जिन भी लगेगा। आप ये चीज हमेशा दिमाग में रखना कि बैंक हमेशा कम प्राइस पे ही बाय करेगी, बैंक खुद को नुकसान नहीं करेगी। तो अगर उसे बाय करना है और अब यहाँ पे 10% की मार्जिन दी हुई है तो ये एड होगी या डिडक्ट होगी, आप बताइए। अगर ये एड होगी तो ये वाली जो वैल्यू है ये इंक्रीज हो जाएगी, और अगर यही सेम मार्जिन डिडक्ट होगी तो ये वैल्यू डिक्रीज हो जाएगी। और बैंक को कौन सी वैल्यू चाहिए? जो सबसे कम वैल्यू रहेगी वो वैल्यू चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो 10% 10 पैसे का मार्जिन है
ये डिडक्ट होगा. क्यों? क्योंकि बैंक हमेशा सस्ते में खरीदेगी. तो अगर क्वेश्चन में मार्जिन दिया हुआ रहा और उन्होंने बोला कि बैंक बाय कर रही है, इन दैट केस यू आर गोइंग टू डिडक्ट दैट मार्जिन. ठीक है, तो ये 75.0050 में से हम ये 10 पैसे जो है ये माइनस करेंगी. और इसे अगर मैं माइनस करने जाऊं तो क्या आंसर आएगा? 74.9050. तो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा यहाँ पे ये 74.9050. आई होप आपको समझ में आया. नाउ सेम क्वेश्चन इज गिवन. नाउ वी नीड टू रिक्वायर टू कैलकुलेट द रेट फॉर आउटवर्ड रेमिटेंस. सो द फॉलोइंग इज द इंटरबैंक रेट्स कोटेड इन द फॉरेन एक्सचेंज मार्केट. कैलकुलेट द रेट्स फॉर द इनवर्ड एंड आउटवर्ड रेमिटेंस वैल्यू स्पॉट अज्यूमिंग अ मार्जिन ऑफ 10 पैसे ओवर द इंटरबैंक रेट. अब आउटवर्ड रेमिटेंस मीन्स हमें $100 चाहिए जो हमें बाहर भेजना है. से यूएसए में मुझे $100 भेजना है. भेजना है तो अब मेरे पास डॉलर नहीं है. मैं क्या करूंगी? कहां अप्रोच करूंगी? बैंक बी के पास. बैंक बी से मैं क्या करने जा रही हूं? परचेस. लेकिन हमें किसके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है? बैंक के. तो बैंक क्या कर रही है? सेल कर रही है. मतलब यहां हमें कौन सा रेट लेना है? ऑफर रेट. एंड ऑफर रेट वुड बी दी हायर वन. तो इस रेट में से कौन सा हायर है? 75.0075. अब एक और चीज, अब यहां मार्जिन का क्या इफेक्ट होगा? मार्जिन ऑफ 10 पैसे ओवर द इंटरबैंक रेट. अब इस पे मार्जिन का क्या इफेक्ट होगा? बैंक को ज्यादा से ज्यादा पैसे चाहिए. क्यों? क्योंकि वो सेल कर रही है तो वो अपने मुनाफे में सेल करेगी. अगर मैं इसमें से 10 पैसे माइनस करूंगी तो ये रेट कम हो जाएगा. इससे बैंक का नुकसान है तो मुझे ये क्या करना होगा? ऐड करना होगा. तो यहां पे मैंने 10 पैसे को ऐड किया. अब 10 पैसा ऐड करने से मेरा रेट क्या हुआ? 75.1075. क्यों? क्योंकि बैंक सेल कर रही है और वो सेल करती है हायर प्राइस पे. सो आवर करेक्ट आंसर वुड बी ओवर हियर 75.1075. सो आई होप यू अंडरस्टूड हाउ टू टेक द रेट्स फॉर द आउटवर्ड रेमिटेंस और फॉर द इनवर्ड रेमिटेंस. जब भी बैंक परचेज करेगी तो वो सस्ते में परचेज करेगी और जब भी बैंक सेल करेगी तो वो हायर प्राइस में सेल करेगी. सो हियर वी हैव कंप्लीटेड आवर एमसीक्यूज एंड आई होप यू ऑल हैव एंजॉयड दिस वीडियो. थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड बेस्ट ऑफ लक फॉर योर एग्जाम्स.